हेलो दोस्तों, आज हम आ गए हैं आउटडोर वॉशिंग करने के लिए। हमारे इंडोर क्लीनिंग का काम तो पूरा ख़त्म हो गया है। अभी आज हम करेंगे आउटडोर वॉशिंग। देख सकते हो यहाँ पर हमारा काम चालू है। कैसा लग रहा है हमारा काम, आप कमेंट में बताना। ये पूरा गार्डन का व्यू है और इधर हम हाइड्रा पे काम चालू कर रहे हैं।